जैक एक गरीब कुत्ता था जो रोज खेतों में धान की फसल उगाता, पानी देता, कीचड़ में काम करता। इसके दूसरे जानवर साथी इसका मजाक उड़ाती कहते, ये कुत्ता किसान बन गया है। मगर जैक ने किसी की परवाह न की। जब फसल पकती तो वो इसे मार्केट में बेचता और हर बार थोड़े थोड़े पैसे जमा करता। ना नए कपड़े लिए, ना मौज की, सिर्फ मेहनत की। महीने गुजरे, साल बदला और आखिरकार जैक ने अपनी मेहनत से एक नया ट्रैक्टर खरीद लिया। जब वो ट्रैक्टर पर बैठकर खेतों में आया, वही हंसने वाले दोस्त अब हैरत से देखते रह गए। जैक रोने लगा, अभी तक किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।